So yeah, I made these crunchy papadis with a lot of recipe research. So basically I took 2 दाल्स, चना दाल एंड मूंग दाल, उसको मैंने सोख दिया और फिर इसका पेस्ट बना लिया इन सब चीज़ों के साथ. एंड या आई वॉज वॉचिंग सीरियल. बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग था. एनीवेज, तो ये करने के बाद मैंने फिर लिया चावल का आटा, जो कि मेन इंग्रेडिएंट था. तो इसमें मैंने डाला सेसम सीड्स, चिली फ्लेक्स और ये कड़ी पत्ता, जीरा, नमक. धनिया डालने को बोला था बट मेरे पास धनिया नहीं था, तो मैंने धनिया पाउडर डाल दिया. एंड देन द मिक्सचर, और मैंने उसको अच्छे से आटा गूंद दिया और 10 मिनट के लिए मैंने उसको ढक दिया. तब तक मैंने तेल लगवाया अपनी मम्मी से. मैंने 2 प्लास्टिक रैप और उसमें ऑयल लगा दिया और उसमें अच्छे से अपनी सारी पापड़ियों को ऐसी शेप में डाल दिया. मीडियम तेल में फ्राई करा. थोड़ी सी जल गई थी बट कोई बात नहीं, आई विल ट्राई इट अगेन. बट इसका टेस्ट बहुत अच्छा था.